को डाक के चल लेंगे फिर। आओ तो चले अपन बिल्ली साइड चालू ना सब। हाँ उसको चले कूट है, हाँ जो एक काले वाले तो काली कूट है, काली है ना बर्ड जिसके माथे पे छोटी साइज की उग्र है ना सफेद टिक्का है। कूट तो साइबेरिया से आता है, वुड जो है साइबेरिया से, साइबेरिया का है, और ग्रैब ये लद्दाख साइड से। लद्दाख का। ये आप देखेंगे जो चूरू का सीवरेज का पानी है और उसको साफ़ करके 80% साफ़ करके जो खेतों के बीच में और गादसर के सामने की साइड में जो खेतों में डाला गया है उस पानी में ये पक्षी बाहर से आए हैं। और आज एक टीम वन विभाग चूरू की टीम जो है वो यहाँ पर आई है, जिसमें दिलीप सिंह जी राठौड़ और हमारे केसी सोनी सर प्रोफेसर हैं आप प्राणी शास्त्र के, तो आपके द्वारा ये पूरा अवलोकन किया जा रहा है। तो आपको बहुत सारे पक्षियों की आज पहचान हम करवाएंगे। जी सर, यहाँ अभी जो है कौन कौन से पक्षी आए हुए हैं और चूरू में और शेखावाटी अंचल में कहाँ से पक्षी आकर यहाँ डेरा करते हैं? चूँकि ये सर्दियों का मौसम है इस समय और साइबेरिया, उत्तरी हिमालय, जम्मू कश्मीर का जो इलाका है वो बर्फ़ से ढक जाता है। तापमान वहाँ पर -30 से -40 डिग्री तक आ जाता है। ऐसी कठिन परिस्थितियों में इन पक्षियों का वहाँ रहना बहुत ही दुष्कर हो जाता है। इससे बचने के लिए अपने ये मैदानी क्षेत्रों में आ जाते हैं। चूँकि ये सारी ये जलीय पक्षी हैं और इनको जलीय आवास और वासस्थान जो होता है वो इनको पसंद होता है। अपने इस इलाके में काफ़ी जो शहर का जो सीवेज का जो पानी इकट्ठा होता है, उस पानी के इकट्ठे होने से ये एक कृत्रिम प्रकार की ये झीलें बन गई है, जिनको वेटलैंड के नाम से अपन जान सकते हैं। और वर्तमान में यहाँ जितने भी पक्षी आए हैं वो साइबेरिया से आए हैं, लद्दाख से आए हैं, हिमालयन श्रृंखलाओं से आए हैं, मानसरोवर झील से भी कुछ पक्षी आते हैं। इन पक्षियों में एक कूट है फूलिकाएट्रा, ये पक्षी साइबेरिया से आता है। एक लिटिल ग्रेप पक्षी है जिसको पंडुबी भी बोलते हैं, छोटी लिटिल ग्रेप की यहाँ पर करीब 1500 के आसपास सदस्य यहाँ पर आए हुए हैं। एक टर्न नामक पक्षी यहाँ पर आया हुआ है और सोनचिड़िया आई हुई है हमारे हिमालय पहाड़ से। अच्छा, सोनचिड़ी के बारे में तो हमारी कहावतें भी बहुत सारी हैं। हाँ, सोनचिड़ी में यहाँ पर जैसे वाइट वेकटेल है, एक पीले रंग की सोनचिड़ी येलो वेकटेल है, वो भी यहाँ पर आई हुई है। और चकवा चकवी पक्षी भी यहाँ पर है जिसको डबचिक बोलते हैं। और चकवा चकवी है, रात्रि में इनमें आपस में संवाद होता है। अच्छा, भाषा के थ्रू। और ये करीब 10-12 तरह की ये बोलियां निकालते हैं। तो ये बहुत एक सुंदर रमणीक स्थल है और टूरिज्म स्पॉट बन गया है, विशेषकर चूरू के निवासियों के लिए। और जो विद्यार्थी कॉलेज में वाइल्ड लाइफ में जो पढ़ते हैं, जोलॉजी से जो MSc कर रहे हैं, उनके लिए भी एक तरह का एकेडमिक स्पॉट है। और वो अपना कोई लघु शोध परियोजना है, कोई माइनर प्रोजेक्ट है, कोई टूर रिपोर्ट है, उस तरह का वर्क भी यहाँ पर कर सकते हैं। जी। अच्छा, इन पक्षियों का सर टाइम पीरियड, जैसे वहाँ से अब आए हैं तो इनका रवानगी का कब पीरियड रहता है और प्रजनन का क्या समय रहता है? ये जनरली छोटे जो पक्षी हैं वो तो यहाँ पर सितंबर में आ जाते हैं। और ये जलीय पक्षी है, ये नवंबर के फर्स्ट वीक में यहाँ पर आ जाते हैं। और ये करीब 15 मार्च तक यहाँ रहेंगे। उसके बाद में जब यहाँ गर्मी चालू हो जाएगी, उधर बर्फ़ पिघलनी स्टार्ट हो जाएगी, तो वहाँ के लिए हैबिटाट सूटेबल हो जाएगा और ये पक्षी वापस अपने पैतृक स्थान जहाँ से आए थे वहाँ पर ये वापस चले जाएंगे। जी सर, वन विभाग की तरफ से अभी पक्षियों की गणना और क्या इसका तकनीकी जो है वो कार्य रहेगा और किस प्रकार इसकी जो है गणना आपके द्वारा की जा रही है? अभी पूरे राजस्थान के अंदर 5 जनवरी से लेकर 10 जनवरी तक जितने भी वाटर पॉइंट्स हमारे हैं, जो तालाब हैं, उनमें एक साथ ही जो प्रवासी पक्षी आए हुए हैं उनकी गिनती का कार्य 5 तारीख से शुरू किया गया है। इसके लिए वन विभाग ने जो बर्ड वॉचर हैं, जो बर्ड एक्सपर्ट हैं, उनकी सेवाएं ली जा रही है। तो आप देखो आज हमारे साथ में डॉक्टर सोनी साहब आए हुए हैं। इसी प्रकार मेरे साथ मिस्टर कुमावत भी हैं जो जोधपुर से आए हैं। तो जो स्नेक के उस पर वो कर रहे हैं PhD। अच्छा, आप शक्ति सिंह जी हैं, IN है बिजली बोर्ड के अंदर, आप भी आपको बड़ा उसमें है इंटरेस्ट, रुचि रखते हैं। आप भी बर्ड वॉचर हैं, तो आपकी भी हम वो ले रहे हैं सेवाएं। तो जिनका जो इंटरेस्ट इसमें है उन सब की हमें उनकी वो लेके सर्विस लेके और इनकी हम काउंटिंग कर रहे हैं।
मैं आपको बताना चाहूँगा कि पिछली बार हमने केवल चूरू जिले में 3 तालाब किए थे चिन्हित, जिसमें एक छापर का, चाड़वास और जसवंतगढ़ का। इस बार हमने 18 पॉइंट किए हैं, जिसमें हमने सावा का लिया तालाब है, 3 पॉइंट सदारसर के लिए हमने, 3 पॉइंट रतनगढ़ में है, 3 पॉइंट हमने यहाँ लिए हैं। इस प्रकार कुल पूरे ज़िले में 18 ऐसे वाटर पॉइंट हैं जिनमें हमें 5 से लेकर 10 तक वहाँ जाके इनकी गिनती करेंगे। जी, तो सर आपकी गिनती के हिसाब से अगर पीछे 5 सालों का कुछ अवलोकन माने तो मोटा मोटी कितने पक्षी हैं जो प्रवास होकर चूरू और इस क्षेत्र में आते हैं? यहाँ लगभग 10 से 15 स्पीशीज़ हैं। जो पिछली बार हमारी जो गिनती हुई थी उसमें हमने तीन हमारे जो पॉइंट थे उसमें लगभग 7,600 प्रवासी पक्षी आए थे। जी, मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें जो कुर्जा है वो हमारे यहाँ आती है। अच्छा, हाँ, कुर्जा आती है। तो सर ने बताया चकवा चकवी है, कुर्जा है, सोन चिरैया, ये सब हमारी कहावतों में मिलती है कहीं ना कहीं। जी, तो आपके बार हेडेड गूज है जो एक बड़ा पक्षी है, वो भी कल हमने वहाँ देखा, छापर के अंदर आए हुए थे। और आज आप यहाँ देख रहे हो लगभग इसमें 5,000 के आसपास ये आपके नॉर्दर्न साउलर हैं जो अपर हिमालय से आते हैं, वो भी यहाँ आए हुए हैं। तो आज हम इनकी सहायता लेके सर की उनकी गिनती करेंगे। आपके पास जो वनस्पति खींप है, क्या इसकी खासियत, क्या नाम? इससे ये डिजर्ट प्लांट है और
इसके तने के अंदर म्यूसिलेज निकलता है। कैल्शियम इसमें बहुत ज़्यादा होता है। तो पक्षियों की हड्डियां जब कमज़ोर हो जाती है तो इसके ये जूस को चूसती है छोटी चीज़ें। अच्छा। और आदमियों के लिए भी एक गठिया यदि रोग हो, जोड़ों में दर्द हो, हाँ, उनके लिए भी एक आयुर्वेदिक औषधि का काम करती है। अच्छा। तो पक्षियों को सर कैसे पता चलता है कि ये मेरे लिए बढ़िया, और उसको अगर तकलीफ होती है? वो सैप इनमें पंक्चर कर लेती है। सनबर्ड है, उसकी चोंच जैसे बहुत सुई जैसे नुकीली होती है, और इसके तने में पंक्चर करके इसके अंदर जाइलम होता है। वो जाइलम में जितने भी खनिज होते हैं वो जमीन से ऊपर आते हैं, इसमें प्रवाहित होते हैं। अच्छा। और उससे फिर ये अपने चोंच के द्वारा इनको चूस लेती है। इधर ये साल्वेडोरा वृक्ष है, पीलू जिसको बोलते हैं, जाल। ये भी म्यूसिलेज का है। इसकी ये तो सर इंगूण है, इंगूण वाला है ये। हिंगून है क्या? हाँ, इंगूण। ये हिंगूण है। हाँ, हिंगून है। इसमें भी एक फ्रूट निकलता है, छोटा फल निकलता हाँ, है। कैरी के जैसा। हाँ, और इसका उपयोग आजकल नीलगाय में अबॉर्शन के लिए किया जाता है। हिंगूण का? हाँ, ओके। सरकार का है कि आप नीलगाय को मारो मत जी। इसलिए प्रेग्नेंट जो नीलगाय होती है उनको इनका ये फ्रूट खिला देते हैं, और अबॉर्शन हो जाता है, उनकी पॉपुलेशन अपने आप कंट्रोल धीरे धीरे कंट्रोल हो रही है। तो अभी मेरे हिसाब से नीलगाय की पॉपुलेशन कम दिख रही है अभी। हाँ, नीलगाय अपने यहाँ कम है, लेकिन पंजाब में बहुत ज़्यादा है, हरियाणा पंजाब में। अच्छा। और वहाँ किसानों के लिए प्रॉब्लम है कि हमारी फसलों को नुकसान करते हैं, हमें मुआवजा दो या इनको मारने की परमिशन दो। लेकिन मारने की परमिशन इनको नहीं है। लेकिन इस पौधे का जो फ्रूट है वो इनको खिला के अबॉर्शन करवा दिया जाता है। हिंगूण इसका मतलब अबॉर्शन के लिए काम, अबॉर्शन की मेडिसिन है। जी जी। तो आप देखेंगे पक्षी, वनस्पति, पशु सब आपस में जुड़े हुए हैं, ये पूरी प्रकृति है सर। तो यहाँ ये छोटी वाली चिड़िया ये उड़ रही है, ये सेंट मार्टिन चिड़िया है। सेंट मार्टिन। और मिट्टी के जो टीले होते हैं उसमें ये छोटे छोटे टनल्स बना के उसमें अपना घोंसला बनाती है। अच्छा। तो ये पूरा प्रकृति का वातावरण हम आपको यहाँ से दिखा रहे हैं, और ये पूरा आनंद आपको आए। चूरू में ऐसी झील जो है, ये हमारे सीवरेज का ही पानी है सारा, ड्रेनेज और सीवरेज का, जिसको 80% साफ़ करके, और जो प्लांट है गादसर की रोई में, वहाँ से प्लांट से जो है ये यहाँ पर पानी को माइग्रेट किया जाता है। और सर ये पानी जो है वैसे इन पक्षियों के लिए नुकसानदेह तो नहीं है? नहीं, इतना नुकसानदेह नहीं है, क्योंकि 80% ये शुद्ध हो गया है। और फिर भी इसमें 10% जो हानिकारक मिनरल्स हैं वो मिट्टी में नीचे निक्षेपित हो जाता है। ऊपर का 10% पानी है, तो इतना नुकसान नहीं है। तो इसमें कुछ जीव पैदा होते हैं, वो इन पक्षियों के भोजन का काम करते हैं। इनमें कायरोनोमस लार्वा एक है, वो विकसित होता है। छोटे छोटे मैगट्स विकसित हो जाते हैं, लार्वा विकसित हो जाते हैं कई तरह के, जो इनका मेन भोजन होता है। जी। आज हमारा डेजर्ट का घूमना भी हो गया और डेजर्ट भी हो गया, और इस तरीके का जो मौका है वो बहुत कम मिलता है। तो आज हमारे भाई साहब है दिलीप सिंह जी, उन्होंने स्पेशल आज बुलाया यहाँ पर। आनंद सिंह जी भी आ गए हैं आज, तो मिठाई भी, और वो भी लड्डू अभी खाते हैं। देखो उधर हमारे बर्ड वाचर बैठे हैं और पूरी तन्मयता से वाच कर रहे हैं कि कौन सा पक्षी आया हुआ है
ग्राउंड में आए और 80% साफ पानी चूरू के सीवरेज और ड्रेनेज का आता है। टोटल कौन कौन से पक्षी और कितनी संख्या में आज आपको देखने को मिले? यहाँ पर साइबेरियन कूट हैं करीब 300 के लगभग। ये कहाँ के हैं सर पक्षी? ये साइबेरिया से आता है। साइबेरिया। एक शॉवलर बर्ड्स है जो करीब 800 के आसपास है। कहाँ से आता है? ये भी लद्दाख और कश्मीर से आता है। कश्मीर से। एक इसमें लिटिल ग्रे पक्षी है जो करीब 250 के आसपास है। ये भी उत्तरी हिमालय से आता है। ब्लैक विंग डिस्टिल्ट है, हालांकि ये लोकल बर्ड्स ही हो गया है लेकिन पानी वाली चिड़िया है। और सेंट मार्टिन्स है यहाँ पर काफ़ी है। कैटल एग्रेट्स हैं करीब 15-20 के आसपास। और बाकी तो लगभग इतनी है इसमें। वल्चर जो वल्चर कुछ रेप्टर्स यहाँ पर अभी देखे हमने। रेप्टर्स में जैसे टॉनी ईगल है, एक इसमें ब्लैक विंग काइट है, परिया काइट है, और कुछ प्रवासी रेप्टर्स भी हैं जो मंगोलिया इधर जो इंडोनेशिया, सुमात्रा, जावा, मलेशिया उधर के क्षेत्रों से आते हैं। इनमें जो माइग्रेशन होता है वो पूर्व से पश्चिम की तरफ होता है। अच्छा, वो इधर से आते हैं। हिमालय से जो आते हैं उनमें माइग्रेशन उत्तर से दक्षिण होता है। जी सर। जी भाई साहब, ये जो आज गिनती हुई है, क्या इसका उपयोग आप लेंगे और कैसे इसको जो है आगे काम में लिया जाता है? ये हमारे उसमें जो वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट है उसमें बहुत बड़ा ये एक बड़ा रोल वो करेगा। पे पूरे राजस्थान में जो प्रजातियाँ आती हैं उनके बारे में हमें पूरी इनकी जानकारी होगी, तो हम इनके आगे मैनेजमेंट के लिए उनके जो इनका जो वे होता है किस रास्ते से आते हैं तो उन रास्तों का भी हम उसका मैनेजमेंट करेंगे ताकि इनको ये बेझिझक या उन पर किसी प्रकार कोई इसका शिकार नहीं हो। अच्छा, गिनती भी इस बहाने होती है। जी, तो हर साल जब इनका होगा तो हमें ये मालूम पड़ेगा कि ये संख्या बढ़ रही है या स्थिर है या घट रही है। जी, धन्यवाद। इधर जो वेडर हैं पानी के पक्षी हैं उनके अलावा कुछ रेप्टर भी आते हैं बाहर से, जैसे स्टेपी ईगल हो गया, इंपेरियल ईगल है, और शॉर्टेड स्नेक ईगल है, और एक इजिप्शियन वल्चर है। जो चूरू में इजिप्शियन जो वल्चर की कैटेगरी है उनमें एक इजिप्शियन वल्चर है जो यहाँ पर बहुतायत संख्या में पाया जाता है। उसके अलावा इधर एक फॉल्कन की प्रजाति भी है जो रेड नेक्ड फॉल्कन और लेगर फॉल्कन, जो छोटे चूहों वगैरह इनका शिकार करते हैं। ये ब्लैक रेड स्टार्ट मेल है। कहाँ से आया है सर? ये कश्मीर से आया हुआ है। तो ये यहाँ रुकने के लिए ये या आगे जाएगा? सर्दी के दिनों में ये यहीं घूमेगा, मैदानी एरिया है। और खाने के लिए कीट पतंगे ही चाहिए इसको। कीट पतंगे खाएगा। यहाँ सभी पक्षियों को देखते हुए अब टीम वापस रवाना हो रही। वन विभाग चूरू की टीम है और डॉक्टर केसी सोनी सर जो हैं, और पूरी टीम के द्वारा आपको बताया गया है कि यहाँ कौन कौन से पक्षी हैं और कहाँ कहाँ से आते हैं।